रेनी सीजन शुरू हो गया है तो हमें सबसे पहले अपनी कारों में विंडशील्ड वाशर या वाइपर ब्लेड्स के बारे में जान लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि अभी बारिश के मौसम में सबसे ज़्यादा बारिश में वाइपर ही काम में आता है। तो वाइपर किस तरीके से ख़राब हो जाते हैं और वाइपर को जांचने का कारण बता रहा हूँ मैं, किस तरीके से वाइपर जांचे जाते हैं और वाइपर को लगाने के लिए आप खुद हिमसेल्फ कैसे लगा सकते हैं वो भी बता रहा हूँ। शीशे पे ये स्क्रैचेस जो हैं दोस्तों, ये वाइपर की वजह से हुई है। आपका शीशा ख़राब हुआ है, इसका एक रीज़न है कि वाइपर ख़राब हो गया है। वाइपर किस तरीके से ख़राब होता है और कैसे चेंज किया जाता है। वाइपर की सबसे बुरी कंडीशन तो ये होती है दोस्तों, इसका रबड़ वगैरह सब निकल गया और ये जब चलता है तो ये शीशे पे इस तरीके से आवाज़ भी करता है। और इसके चलने से ये देखिए यहाँ स्क्रैचेज आ गए हैं। इससे पहले की कंडीशन ये है कि इसमें जो रबड़ था वो रबड़ यहाँ से निकल गया है, तो ये भी अगर जब चलेगा तो आपके शीशे पे स्क्रैच करेगा। ये दोस्तों इसकी सबसे बुरी कंडीशन है, ये इस तरीके से निकल जाना, ये भी शीशे का ख़राब करता है। रबड़ खराब कहेंगे ये ब्लेड बिल्कुल सही है, इसका तो रबड़ भी लगा हुआ है, मगर आप इसको गौर से देखिए, ये बल खा गया है। तो ये आपके शीशे को बिल्कुल साफ़ भी नहीं करेगा और जहाँ से इसका ये ब्लेड निकल गया है ये कई बार अड़ता है और स्क्रैच कर देता है। दूसरा ब्लेड देखिए, मैं दूसरा ब्लेड भी दिखा रहा हूँ, ये बिल्कुल सही लग रहा है, मगर ये देखिए आप यहाँ से आकर के थोड़ा सा बैंड आ गया है इसमें, ये देखिए। तो ये आपका शीशा बिल्कुल साफ़ नहीं कर पाएगा। तो इस कंडीशन की अगर ब्लेड अगर आपकी हो जाती हैं तो उनको तुरंत चेंज कर दें, आपको एक एक्सीडेंट का ख़तरा भी बच जाएगा, आपका विंडशील्ड वापस में। इस तरीके का एक क्लिप आता है, वो क्लिप को लॉक को खोलना पड़ेगा, तब जा कर के और आसानी से निकल जाएगा ये देखिए। ये दिख रहा है आपको एक लॉक में ये इसको प्रेस कीजिए और हल्का सा वाइपर ब्लेड को प्रेस करेंगे, ये बाहर आ जाएगा। ये देखिए, ये जैसे पुश किया उसको थोड़ा सा नीचे दबाया, ये बाहर आ गया। ये देखिए इसमें प्रेस है, हल्का सा लॉक है, लॉक यहाँ आकर के इसमें लॉक हो जाता है। जैसे हमें नया ब्लेड लगाना है हम इसको इस तरीके से डालेंगे, इसको डालने के बाद यूँ करेंगे, ये लॉक होगा। प्रेजेंट टाइम में इस तरीके के वाइपर्स के लिए ब्लेड्स, ऐसे वाले ब्लेड नहीं आते हैं, उसके लिए भी ऐसे ही ब्लेड आते हैं जो कि न्यू मॉडल के हैं, क्योंकि पुराना मॉडल वाले बंद हो गए। तो उनके लिए कंपनी ने एक नया सॉल्यूशन निकाला है, ये आप ये इस जगह पर कस देंगे तो आपका ब्लेड तो हट जाएगा। अब बाकी जो बचता है आपके पास ये क्लिप बचता है, इस क्लिप को लगाने के लिए आपको वही सिस्टम इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपके पास ये बचता है, इसको उसी तरीके से फिट करना है, इस तरीके से देखिए, और उसी तरीके से प्रेस कर देना है, ये आपका दोनों उसमें कसा रहेगा। तो पुराने मॉडल की जो भी कारें हैं उनमें अलग से क्लिप आता है और न्यू मॉडल की ब्लेड्स इस तरीके से लग जाती हैं। दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में आप लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस वीडियो के बाद मैं आपको वाइपर लिंक असेंबली, जिनसे कि ये अटैच होते हैं, वाइपर लिंक असेंबली, इसके बारे में भी वीडियो बनाऊँगा। नेक्स्ट वीडियो आपकी इसके बारे में होगी, तो देखिएगा ज़रूर, वो भी आपके काम की होगी, क्योंकि अधिकतर ये जाम हो जाते हैं।